5 दिन धरी आम राज्य उपर जो पवन आसूला नॉर्थ उत्तर दिगरु पवन आसूला ड्राई माने शुष्क एवं ठंडा पवन आसूथिबारु आमर राज्य रे अनेक स्थान में राति तापमात्रा कमी 3 ରୁ 4 डिग्री कमी। वर्तमान जदि देखा आमर जोटा स्वाभाविक भैल्यू ठारू स्वाभाविक जो भैल्यू थाए टेम्परेचर से भैल्यूज ठारू 5-6 डिग्री 3 डिग्री 4 डिग्री तले रही। आउ किछि जला गोटे दुटा जगार कोल्ड वेव भी रियलाइज होती मोस्टली आगामी 24 घंटा पर्यंत एमती रहा स्लोली ग्रेजुअली धीरे धीरे टेम्परेचर सब पूरा राज्यर सब जगार ग्रेजुअली बढ़िबार संभावना अच्छी। आसंता 24 घंटा कि दिया जाइए आमर जमी सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा और कंधमाल जिला को दि जाइए। भुवनेश्वर आम जो देखा भुवनेश्वर टेम्परेचर जदिव कम हो 6.1 डिग्री सेल्सियस किंतु सेटा आम रखीचु कोल्ड वेव रे किंतु कोल्ड वेव कंडीशन साटिस्फाए करूनी किंतु टेम्परेचर रही बहुत कम रही 6.1 डिग्री सेल्सियस कम रही।